केरला में। तो केरला में मेरा दोस्त लोग रहता है, यहाँ पे मैं घूमने के लिए आया हूँ 1 मंथ के लिए। तो यहाँ का जो जितना भी प्लेस है दिखाने के लिए मैं कोशिश करने वाला हूँ। और आज मैं हूँ एक आइस प्लांट पे, जहाँ पे यहाँ पे आइस मैन्युफैक्चर होता है। और जगह जगहों में केरला में सप्लाई होता है। देखिए ये आइस प्लांट जो है मैं इसका अंदर ही हूँ। तो गाइस सबसे पहले मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पे जो मशीन है कैसे यहाँ से मतलब जो गैस होता है, गैस जाने के बाद यहाँ पे जितना भी मतलब पानी है, पानी के साथ नमक भी दिया जाता है। और उसके बाद ये नमक देने के बाद यहाँ पे जितना पानी होता है वो सॉल्ट जो होता है मतलब मिक्सिंग होकर पानी कूल किया जाता है। ये मशीन के द्वारा ठंडक किया जाता है। तो कूल करने के बाद एक्चुअली गाइस ये जितना भी देखिए मेरे सारों देखिए, और एक चीज़ मैं दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे। ये तो स्विच देने के बाद यहाँ पे ये ओपन करना पड़ता है, और यहाँ से ये जो पाइप लगा हुआ है यहाँ से पानी सप्लाई होता है। और पानी सप्लाई होने के बाद हमें गैस देखिएगा, ये जो ये ढक्कन खोलने के बाद यहाँ पे लोहे का मतलब ये बॉक्स होता है, जहाँ पे ये जो पानी देने के बाद पानी 24 आवर्स में ये आइस बन जाता है। बन जाने के बाद नेक्स्ट जो है यहाँ पे जो बाहर देख पा रहे हैं, यहाँ पे ये दरवाज़ा है। तो बाहर में हम लोग का ये गाड़ी लगता है। गाड़ी लगने के बाद यहाँ से हम लोग ये जो आइस निकाल के ये केन से देखिए अंधेरा अंधेरा हो रहा है, ये केक है ये जो लगा हुआ है, इसमें हम लोग मतलब आइस को लगा देते हैं, आइस बॉक्स को। बाद यहाँ से आए, बनने के बाद यहाँ से हम लोग निकल देते हैं। निकलने के बाद वहाँ पे आपका आइस सप्लाई होता है। तो यही छोटा मोटा एक वीडियो आपके लिए लाया है। बहुत दूर दूर से लोग यहाँ पे काम करने के लिए आते हैं,
मेहनत करने के बाद पैसा यहाँ से लेके जाते हैं, घर चलाते हैं कोई कोई लोग। और यहाँ पे मेरा मतलब आसाम डिब्रूगढ़ का बहुत सारा दोस्त यहाँ पे काम करते हैं। हम घूमने के लिए आए हैं यहाँ पे।